सरस्वती पूजा के लिए कृष्ण जी अपने खेत में सरस्वती माता की मूर्ति बना रहे थे। तभी अचानक काले बादल छा गए और तेज बारिश होने लगी। कृष्ण जी घबरा जाते हैं और तभी सरस्वती माता की मूर्ति बारिश में पिघल जाती हैं। कृष्ण जी उदास होकर वृंदावन अपने घर की ओर आने लगते हैं और वृंदावन आके रोने लगते हैं। तभी अचानक स्वयं सरस्वती माता प्रकट होती हैं। फिर कृष्ण जी रोते हुए सभी बात सरस्वती माता को बताते हैं। फिर सरस्वती माता प्रसन्न होकर कृष्ण जी को आशीर्वाद देते हैं। फिर भी कोई सरस्वती माता के लिए लाइक फॉलो करके अभी तक किसी ने कमेंट में जय मां सरस्वती नहीं लिखा।